in 95 to 2000, we start the soil and water conservation work, because this village is drought prone village. 200 to 300 millimeter rainfall, average rainfall per year. Every 5 years, every 5 years, 2 year drought situation. So the basic problem of food and drinking water. So we start soil and water conservation work, and when the soil water conservation work complete, the groundwater level increase. So the rain-fed cropping pattern taking place into cash crop. Today onion, potato, all type of vegetable, floriculture, dairy development. So per capita income today, before 95, 830 rupees. Today more than 30,000. So dollars madhe tanna sangavla so earlier it was close to $15 per capita. Now that has gone up to around $800. And starting with making the groundwater level rise up and so that they can do multiple crops. They can even now go for cash crops. They also grow a lot of vegetables and floriculture as well as dairy. So that's where you started with creating that. So today no problem of food, employment. We provide employment to outsiders. Wow. this year, last 3 years, continue we are facing drought. But this year, and within 10 months income, more than near about 14 crore rupees. And we provide employment to outsider, 2.65 crore. And employment in agriculture? Agriculture labor and dairy labor. Today 4,000 liter per day milk collection. Before 95 at that time, only 50 to 60, 50 liter bus. One drop. Did you change the breed of the cows? Yeah, Holstein, Jersey cows. And also local breed also. Personally, आपको ये प्रेरणा कहाँ से मिली? नहीं ये प्रेरणा तो मुझे मिली मेरा बचपन जब 89 में यहाँ आ गया तब मैं अच्छा क्रिकेट भी खेलता था पुणे यूनिवर्सिटी में टू टाइम नेशनल खेला स्टेट स्कूल क्रिकेट टीम से खेला अच्छे जॉब मुंबई पुणे में खेलता था अच्छे जॉब भी हाथ में थे ये सब से समझ नहीं आता लेकिन मैं अनुवाद करता हूं ट्रांसलेट करके बता तो फिर शुरुआत हुई थी जब गांव में आ गया तब ये गांव के हालात बहुत ही खराब थे जब बचपन में देखा लोग तो लिटरेट नहीं थे लेकिन कल्चर थे वो ग्राउंड वाटर लेवल इतनी थी सरफेस वाटर यूज करते थे पीने के लिए उसके बाद में सभी पहाड़ हरे भरे थे सभी सीजन का फ्रूट्स जंगल या किसी खेत के बांध के ऊपर से मिलते थे और बाद में पूरा सफाया कर दिया लोगों ने सब पेड़ काट दिया चूल्हे में जलाई या शराब बनाने के लिए यूज किया और जब सब बैरन हो गया ग्राउंड वाटर लेवल 100 फीट से ज़्यादा नीचे चली गई लोग गांव छोड़ के शहर चले गए घर घर में शराब आ गई ईटी टू में मर्डर केस हुआ और इसके कारण जो गाँव देखा मैंने तो क्यों ना बचपन का गांव वापस निर्माण करें यही मेरी पहली प्रेरणा है ये शुरुआत हो गई स्कूल से लेके तो आसपास जैसे अभी हम अभी आपके गांव के पास अन्ना दादा है रालेगांव सिद्धि उससे आपको कोई प्रेरणा मिली नहीं कैसा है कि प्रेरणा की बात अलग होती है हर गांव में अलग अलग का हमारे जो शुरुआत हो गई 89 में शुरुआत हो गई 95 तक ये काम हमारा लेवल पे चल रहा था और अन्ना जी की हमारी मुलाकात 95 में हुई जब ये मॉडल विलेज प्रोग्राम आ गया महाराष्ट्र में तब हमारा गांव उसी प्रोग्राम में था लेकिन वहाँ की सिचुएशन अलग है यहाँ की सिचुएशन अलग है ये सब प्रेरणा लेते सब लोग महात्मा गांधी का नाम तो पूरे देश में लिया जाता है सही है लेकिन प्रेरणा लेते हैं लेकिन ग्राउंड लेवल पे क्या है तो प्रेरणा उसके साथ साथ कृति भी होनी चाहिए ग्राउंड पे जो है तो वहाँ कुछ नहीं करते सही है तो फिर अन्ना जी की मेरी अच्छी ये तो रिलेशन काफ़ी अच्छे है कई बार वो यहाँ के गए मैं भी गया लेकिन यहाँ का हमारा कल प्रोग्राम अलग है उनका प्रोग्राम अलग है एंड आल्सो
you were inspired, but this was what you worked with. Yeah, my first inspiration is my childhood. Yeah. Mm-hmm. And my childhood, the people, they are not literate, but they are culture. What to do for environment, water, drinking water. So I started my inspiration from my childhood. And today I am very happy about my work. Because my family totally opposing me to come this place and doing something. Every time they told me, you go and search job and do for yourself, not for village. A lot of children in this village are very happy. That yes, now they are very happy. Because one village is total transfer. Self-sufficient will become this village self-sufficient. Today no need of money, drinking water, good environment. And now every day minimum 400, 500 people visit this village. Minimum 112 country delegation visit. UNICEF, World Bank, International Monetary Fund. And all over India, many delegates. Yesterday, the Chief Secretary of Government of India, Panchayat Raj Secretary, they visit this place. I have a question. Like you said, self-sufficient in terms of food, and is the village self-sufficient in terms of like products, some crafts, or some products of everyday use, some, how to say, like craftsmen are I was telling you this. I was telling you. पलचे सॉइल सीड याचे म्हणजे आता मुगाचे डाळे हरभरा आहे याच्या डाळी करून त्याचं पॅकिंग करून आता 100 रुपये मिळतात ना 500 रुपये लोकांना कसे मिळते Opinions. But no disputes in this village. They taken decisions in Gram Sabha. We call Gram Sabha. Yeah. All villagers come to Gram Sabha and they discuss about the disputes and any problem. And then they take in this. Ek mata ni nirnay. It's most always unanimous decision. Unanimous decision. कोई प्रॉब्लम नहीं होते जो भी प्रॉब्लम होते हैं तो हम डिस्कस करते हैं जैसा कि अभी जो जमीन है गांव की वो 1929-30 में लैंड रिकॉर्ड तैयार हुआ हमारे देश का उसमें कोई डिस्प्यूट्स है तो फिर एक बार नहीं हुआ तो सेकंड थर्ड चार टाइम हम डिस्कस करते पाचव्या वेळेस मग त्यावर निर्णय घेतला मग जोपर्यंत समाधान होत नाही आणि त्याचा पूर्ण स्टडी करतो अभ्यास करतो आम्ही आणि मग ठीक आहे आज 90% एकमत होत नाही तोपर्यंत आम्ही त्यावर निर्णय करतो ॲटलिस्ट 90% पीपल शुड ऍग्री 10% पण पुन्हा सपोर्ट केला पाहिजे चर्चा करून त्यांना डिस्प्यूट मध्ये ठेवायचं नाही किंवा निगेटिव्ह याचे ठेवायचं एक एक्झाम्पल देता येईल का नाही एक एक्झाम्पल त्याचं यावर की जसं जमिनी 2004 साली आम्ही तर गावात सर्वांचं ठीक आहे आपलं आदर्श गाव झालं रस्य नाही बांध नाही हे करायला पाहिजे मग आम्ही जमिनी मोजतो प्रत्यक्ष मार्किंग करताना जवळजवळ 25-30% प्रॉब्लेम झाले आणि मग शेवटी गावही बिघडलं नाही पाहिजे आणि निर्णय पण झाला पाहिजे मग थांबलो आणि आत्ता ते करतो म्हणजे त्या एका याच्यासाठी आम्ही 10 वर्ष थांबलो ना 4-14 What he was explaining right at the beginning is that the process of arriving at consensus could take time. So they are willing to go ahead and have one meeting, two meetings, three meetings, four meetings, five meetings until the time. At least a large appreciable number of people are in consensus. So he mentioned that
it may happen that there are 90% who are in favor and 10% who are not sure. But even then, over a period of time, they've ensured that even the 10% negative. और कोई डिस्प्यूट आ गया उसमें और 5% हो जाएगा ऐसा नेगेटिविटी बढ़ गई तो लास्टली 5-6 साल के बाद तो 50% नेगेटिव हो जाएगी फिर ये प्रॉब्लम ज्यादा हो जाएगा इसलिए 100% जब होता नहीं डिस्प्यूट बिल्कुल दूर तब तक निर्णय नहीं करते जैसा कि लोकल लीकर प्रिपरेशन ड्रिंकिंग का है शराब बनाते थे लोग शराब पीते थे ठीक है आप शराब पी रहे ना तो अपने घर के घर में जाके तो ऐसा करते करते आज भी हमारे गांव में ज्यादा पीने के बाद गिरने वाले दो लोग बचे पहले तो घर घर में था लेकिन वो स्टेप बाय स्टेप करते आ गए अभी ना के बराबर है बिल्कुल यूथ में तो कुछ नहीं है और दूसरा कैसा है कि ऐसा कुछ है हम एक्सपोजर ईयरली एक्सपोजर टूर्स निकलते किसी महिला की यूथ की बाकी बाहर जाके घूमने का उनको दिखाने का बाहर कितने डिस्प्यूट्स है हमारे यहाँ ना के बराबर है फिर भी इसको कंट्रोल करने की जरूरत है फिर वो जब बाहर चला जाता है और अभी गांव का जो नाम हुआ है तो उन्हें लगता है अरे नहीं ये डिस्प्यूट्स नहीं होने चाहिए तो अपने आप अभी इन्वॉल्व होनी शुरू हो और ज़्यादा डिस्प्यूट का कारण यही होता है राजनीति बाहर की आउटसाइड करके मैंने राजनीति से खुद को दूर रखा कोई पॉलिटिक्स सबके साथ काफ़ी अच्छे रिलेशन लेकिन मैं किसी राजनीति पार्टी पॉलिटिक्स में नहीं हूँ हाँ नहीं और कैसा है कि खाली पानी से लेके काम नहीं किया अभी यहाँ 40% स्टूडेंट्स अभी आउटसाइड से पढ़ाई के लिए यहाँ आते क्वालिटी एजुकेशन ड्रिंकिंग वाटर अपना हेल्थ सुविधाएं अभी बैंक इधर आ गए नेशनल बैंक सभी सुविधा इधर आ गई तो अपने आप लोग सपोर्ट शुरू करते हैं थोड़ा डिस्प्यूट है तो नहीं चलो छोड़ देंगे ये बाकी तो सुविधा बहुत सारी मिल रही है तो ये हो गया करके लोग अपने आप थोड़ा नॉर्मल आ गए जैसे डेवलपमेंट ऊपर आ गई वैसा अपोज नीचे नीचे पोपटराव जी ये अभी जैसे सरकारी कर्मचारी हैं सरकारी अधिकारी हैं उनका उनका स्वभाव और उनकी जवाबदारी जो गाँव की तरफ है उसमें आपने क्या सुधार देखा है अपने 20 सालों नहीं पिछले 20 सालों में काफी 90% सुधार है फिर भी 10% में काफी सर ट्रांसफर होके गया दूसरा आ गया शुरू में तकलीफ करता है लेकिन बाद में वो सपोर्ट करता है जैसा रेशन कार्ड कई और जगह पे चले गए दूसरे गांव में तो 1,000 से 2,000 तक उसको खर्च आता है यहाँ तो 50 रुपये में मिलता है यहाँ कोई कास्ट सर्टिफिकेट हिवरे बाजार का गया तो आसानी से मिलता है कोई पैसा डिमांड नहीं करता तो ये फायदा हुआ तो लोग अपने पारे ये फायदा है तो फिर हम क्यों लड़ते रहेंगे लेकिन मेरा प्रश्न ये था कि आपने ये किया कैसे नहीं ये क्या तो खाली जैसा सस्टेनेबल प्रोग्राम होता है तो अपने आप जो प्रॉब्लम्स हो सामने आते हैं उसके ऊपर सॉल्यूशन निकलता है और सॉल्यूशन जब निकलता है प्रॉब्लम ग्राम सभा कॉल करते हैं मंथली प्रॉब्लम वहाँ रखते हैं और उसके ऊपर बहस होती है डिस्कशन होता है और बाद में सॉल्यूशन निकलता है और लोगों को लगता है नहीं यार ये तो हमें पूछ के डिस्कस करके काम कर रहे हैं नहीं तो मैं अकेला डिसीजन लेकर ले लेता है तो फिर प्रॉब्लम शुरू हो जाती है 1,300 305 families and total area of this will be 1,000 hectare total area. And all children go to one school, elementary school? Yeah, only one school. First KG, then first to 7 primary and 8, 9, 10 secondary school in this place. Before 95 only first to 4. Only 4 class. Today 10 class. And after 10 they go to nearby village, 11, 12. And senior college they go to Ahmednagar city, 16 kilometers from this place. And also good road and bus service is very good. So they up and down they every day go to senior college and back to this. And also before marriage, HIV test compulsory in this village. HIV test mandatory in this village. Every year we check the blood group.
HB, hemoglobin testing, and all. Because in rural Maharashtra, much more problem of HB level, very low, then depression and domestic violence comes from the HB. So the primary health sub center is very good. And they give this health service in this. And also we start our sanitation movement from Anganwadi primary school. Before 95, 100% family not using toilet. Today 100% family using toilets. So they show me one mosquito and take 100 rupees. This is the slogan in this village. No malaria. And 99% water disease today not in this village. Because only the quality drinking water. And we taken some decision in Gram Sabha. Number one, ban on tree filling. Ban on tree filling. Roots say cutting down trees. Cutting of tree. Ban on open grazing. Before 95, 100% cows and buffaloes going to open grazing. So the much more soil erosion. So today 100% soil erosion control. They using 100 rupees per season. They deposit 100 rupees in November in Panchayat. And they taken one headload in a day. Another one is Sramdan, voluntary labor system. Every month in a family, minimum 2 person come to voluntary Sramdan, in a voluntary labor system. And they come together and working, become a maintenance work on road and water conservation structures. Ban on local liquor preparation drinking. In India, one peg is medicine, but in rural Maharashtra, they take a local liquor much more. So the domestic violence and other acts in this village. But today, 99% we control them. Also, other groundwater management, tube well ban. They use only for drinking water, not allowed for irrigation. Because in our state, 82% massive basalt. So in basalt, 1.5 or 2.5 recharge capacity. So we use ban on tube well. So before 95, at that time, in May end, 120 feet groundwater level. But today, only 20 to 30 feet groundwater level because of ban on tube well. They are using dug wells for irrigation. Now in 95, 93 dug wells. And at that time, 80 to 120 feet groundwater level. Today, 328 open wells, dug wells. And the water level is 20 to 30 feet. Because only the one decision of tube well. Because tube well depth 200, 300, 500 feet. So the groundwater level goes 500 feet. But in this village, only 20 to 30 feet. So how do you know about things have to make the ground level water go up? What's the science behind how you do that? We use our local knowledge yeah? and support of technical knowledge for technical person of government, like the groundwater survey department, agriculture department. But we know the problem of this village. And we put the problem to government technical person. So technical knowledge goes from government. Now local knowledge and technology come together. This is the change. Yes. Can you tell us about a recent decision that the community has made? Something in the past, I don't know, month or 6 months, something important. Any changes very recently? Yes.
यामध्ये एक डिस्प्यूट असं आलं होतं की वीज आता 100% विजेचं केलं आणि गावामध्ये घराघरामध्ये वीज विहिरीवरच वीज थकबाकी 3 वर्ष सगळं दुष्काळ झाला आणि मग लाईट बिल तर आलेलं आहे पण भरायचं कोण आणि यावरून लोड शेडिंग वाढलं आमचं म्हणून आम्ही त्यावर निर्णय घेऊन ग्रामसभा घेतली की जरी दुष्काळ असला पण आपण जेवढी वीज केली तेवढं बिल भरलं पाहिजे आणि सर्वांनी ते भरून टाकलं त्यामुळे पुन्हा विजेचा प्रॉब्लेम सुटला. एक्सपेक्ट करत होतो की गव्हर्नमेंट माफ करेल वीज. हां कारण बाकी सर्वांचे डिमांड चालू होते ना माफ करा माफ करा माफ करा पण गव्हर्नमेंट माफ करू शकत नाही आपल्याला माहिती त्यामुळे मग आम्ही निर्णय घेऊन करून सरकारी जो पैसे आते हैं वो किसी योजना के साथ बंधे हुए आते हैं या आपको नहीं कोई जो ऐसा है कि कोई चढ़ाई जैसा हाउसिंग का है इंदिरा आवास जो स्टेट गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से डिस्ट्रिक्ट पंचायत को आते हैं और डिस्ट्रिक्ट पंचायत से डिमांड किया तो हमारे पंचायत में आते हैं कुछ जैसा वाटर शेड का प्रयास किया और डायरेक्ट स्टेट गवर्नमेंट के फंड्स गवर्नमेंट थ्रू एनजीओ को आ गए और एनजीओ ने इम्प्लीमेंट किया इस तरह से होता है. लेकिन आपको कुछ ऐसे पैसे मिलते हैं जो जिसमें आपको स्पेशल फंडिंग कुछ नहीं आपको छूट हो कि आप वो पैसे किसी भी तरह बिल्कुल बिल्कुल जो ऑल ओवर इंडिया सभी पंचायत को जिस ढंग से मिलता है बस वही ढंग से यहाँ मिला स्पेशल फंडिंग नहीं फॉरेन फंडिंग नहीं अनटाइड फंड नहीं जो टाइड जैसे के स्कीम से बंधा हुआ बस वही इस प्रोग्राम से गया यही तो अलगपन है इस गांव का क्योंकि हमारे देश में 243,000 पंचायत 6.5 लाख से ज़्यादा गाँव है अगर सब हमारे शहर के डिमांड करेंगे तो सरकार नहीं दे सके तो ये मॉडल ही हमने ऐसा बना क्योंकि शुरू में जब मैं सरपंच बन गया तब मैं रालेगांव सिद्धि गया था तब अन्ना जी के पास रालेगांव छोड़ के उनको टाटा फंड ने मदद की थी टाटा सोशल साइंस तो वहाँ कुछ नहीं मिला बाद में उनके इंडो जर्मन का प्रोजेक्ट हमारे पास वाले गाँव में चल रहा था वहाँ गए उन्होंने कहा नहीं आपका तो बैड रेपुटेशन है आपको नहीं मदद किसी ने नहीं किया कि सबको ज़्यादा लिटरेट और लिखा पढ़ा लीडरशिप नहीं चलती तो नहीं दिया फिर मैंने एक स्टडी किया एक ऐसा मॉडल करने का है का कोई भी हमारे देश की पंचायत आ गए सरपंच आ गए एनजीओ आ गए तो कर सकेगा बस यही मॉडल अगर 100 रुपये सरकार देती तो 125 रुपये का काम हम कर दें लोकल कॉन्ट्रीब्यूशन और श्रमदान से तो इस तरह से किया क्योंकि हमने यहाँ गवर्नमेंट फंड से जो काम किया तो उसमें लगभग 25% सेविंग आराम से और इससे हमने और साइड दूसरा काम किया. तो अनटाइड फंड से आप बोल रहे हैं कि जो सरकार आज खर्च कर रही है उसके 70% में आप यही काम कर सकते हैं और अगर वो 100% मिला तो और भी ज्यादा हो सकता है. अच्छा तो अभी अभी जैसे गांव में सोचिए खुशहाली है कुछ पैसे गांव में बनते हैं वो पैसे के कहीं जाके किसी पूंजी में जाते हैं एक साथ नहीं वो तो पहला इन्वेस्टमेंट लोगों ने अपने एग्रीकल्चर यूज के लिए पहला. हाँ. दूसरा एजुकेशन जो अभी पढ़ाई कर रहे बच्चे क्वालिटी अच्छा एजुकेशन पहला कुछ नहीं था अभी बी फार्म बी एम फार्म डॉक्टर बन गए तो बस इसमें और कुछ बच गए तो सेविंग में डिपॉजिट कर देते हैं और जैसा कुआ बना दिया पाइपलाइन बना दी लैंड लेवलिंग हो गया तो ज़्यादातर जमीन में चला गया पैसा और वो अभी एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इसके कारण बढ़ गई ना अच्छी जमीन बन गई. So, you told earlier about the mall that might be the next thing that the village is going to do, produce their own products from the cotton and then make things and then sell those things. It sounds something new and big. नहीं अभी जैसा है कि अभी पिछले 25 साल से तो काम ही आ गया अभी ऐसा है कि अभी नेक्स्ट लीडरशिप भी हमारी तैयार है अभी कोई प्रॉब्लम नहीं अभी कभी कभी अभी कल मैं नागपुर से अभी हैदराबाद जा रहा हूँ लास्ट वीक 2 दिन दिल्ली में था 2 दिन भोपाल में था मंथली 5,000 और 6,000 किलोमीटर रनिंग है एवरी मंथ मिनिमम 2 या 3 स्टेट में जाना होता है
फिर भी गांव में कोई परेशानी नहीं है क्योंकि नेक्स्ट लीडरशिप इज रेडी नाउ. ऐसा ये एक बहुत बड़ा चमत्कार है कि आप 20 साल से सरपंच हैं. हाँ, ये चमत्कार कैसे होता है? नहीं, ये चमत्कार तो नहीं, इसके पीछे है ट्रांसपेरेंसी, डिस्कशन विद लोकल कम्युनिटीज एंड पर्सनल इंटरेस्ट. कुछ नहीं, जो कुछ करना है वो पूरे गांव सामने रखे करते हैं क्योंकि लोग आप कैसे घूमते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, कैसे रहते हैं, सब देखते हैं. सही है. और दूसरा है कि राजनीति में खुद का इंटरेस्ट नहीं. आज भी राजनीति में लास्ट मेरे सबके साथ काफ़ी अच्छे रिलेशंस है, सभी पार्टीज के साथ. अभी के जो PM बन गए नरेंद्र मोदी साहब के साथ भी काफ़ी अच्छे संबंध है. वो लास्ट ईयर उन्होंने वो एग्री गोल्ड अवार्ड दिया था गुजरात गवर्नमेंट का 50,000 का. और कल मैं 1 घंटे तक डिस्कशन किया था गांधीग्राम में. और नितिन गडकरी साहब BJP के प्रेसिडेंट थे, तब दिल्ली बुलाए थे, सारे BJP के MPs बुलाए थे. तो MPs ने अपने एरिया में कैसा काम करना है, उसके साथ राहुल गांधी साहब के साथ भी दिल्ली में 2-3 डिस्कशन थे. यूथ कांग्रेस की मूवमेंट कैसी होनी चाहिए रूरल इंडिया के बारे में, उसके साथ शरद पवार साहब जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर यहाँ के गए, सेना हो, BJP हो, सबके साथ. और सभी का फोर्स पिछले 10 साल से मेरे पीछे कि हमारे साथ आ जाओ, MP बनो, MLA बनो, मिनिस्टर सब है. लेकिन मैंने कहा मुझे राजनीति से यहाँ खुशी है, बस यही कर रहे. अभी आप लोग इतने दूर से आ गए, मैं राजनीति में चला गया तो खराब हो जाएगा. मैं ज़्यादा ध्यान उधर दूंगा, गांव में ध्यान नहीं. सही है ना? और एक पार्टी आ गई गाँव में, दूसरी आ जाती, इसके कारण डिस्टर्ब हो जाता है. ऐसा ही ना सर, बहुत अच्छे मॉडल बन गए थे महाराष्ट्र, तो डिस्टर्ब हो गए, वापस वो लीडरशिप की ऐसी पार्टी से अटैच हो गई. सही है. और बाद में वो सब उसका जब फेसिंग अच्छा है तब तक चलता है, जोरों पे आ गए फिर सब खराब हो जाता है. तो मैंने तय किया कि कुछ नहीं, गांव में ही काम करना है. आई एम चेयरमैन ऑफ स्टेट लेवल 1 कमेटी, इट्स अ मॉडल विलेज प्रोग्राम. एंड गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र वॉन्ट टू replicate this model in all over Maharashtra state. So every district minimum 5 model villages. Now I am working last 3 years there. Minimum 50 villages become very good. My last 25 years experience. So today it's only 2 years model. And from this place, about 8-9 kilometers, 1 village. Last 16 years, they facing drinking water problem. Today, in that village, no problem of drinking water. No, new room. So, you're passing on and educating others to how to. I want to see 100 villages, better 100 villages than my village. So the yesterday lady officer government of India visit this place. She want to replicate this model in all over India. Minimum 1 village in 1 state. Yeah. They now selecting 100 villages to replicate this model. Yeah. This is the achievement. आप अभी जैसे हमारे देश में समस्या चलती है कि गांव बहुत जल्दी मिट जाते हैं क्योंकि लोग जमीन खरीद लेते हैं और फिर वहाँ पे वहाँ पे शहरों को बढ़ाने की कोशिश करते हैं या फैक्ट्रियाँ डालने की कोशिश करते हैं, तो उसको आप यहाँ पे कैसे? नहीं, यहाँ हमने जो देखा है इन दिस विलेज लैंड सेलिंग टू आउटसाइडर्स बैन है. दे सेल फर्स्ट प्रायोरिटी टू लैंडलेस पीपल नॉट आउटसाइडर्स. सो मेनी आउटसाइडर्स केम टू दिस विलेज and trying purchasing the land, but we taken decision in Gram Sabha, we ban the land selling to outsiders ban. So not a single acre of land we sell in this. और अगर कोई दूसरे गांव का व्यक्ति इस गांव में आके रहना चाहे तो? नहीं, वो भी नहीं. नहीं, यहाँ आके वो एक दिन गेस्ट करके आएगा, लेकिन यहाँ उसको गांव छोड़ के बाहर गए वो जो लोग गांव में आते हैं ना, तो एक साल के कैरेक्टर के गारंटी के बाद वो मेंबर बनते हैं गांव के.
voting list, ration card. After 1 year, we allow करते हैं। क्योंकि क्या है? एक अच्छा गांव बना, जैसा कि hill station बन गए। हमारे hill station कितने अच्छे थे, महाबलेश्वर। अभी वहाँ क्या हो गया? कूड़ा कचरा प्लास्टिक। बस। तो हमें डर है कि हमारा hill station ना बन जाए। ये ऐसा है कि replicate होने के लिए और सीखने के लिए ये center होना चाहिए। क्योंकि हम कोई आ गया तो commercial use के लिए हम नहीं देंगे। अभी अरविंद केजरीवाल 4 दिन यहाँ ही सोया था जब फर्स्ट टाइम 2009 में आया था अरविंद केजरीवाल मनीष सिसोदिया इस गांव के ऊपर पहली फिल्म उन्होंने बनाई जब सीपी जोशी मंत्री जी थे इन सब ने वो फिल्म देखी है देखिए स्वराज वाली स्वराज फिल्म द फिल्म दैट आई लिंक्ड टू तो मैंने उनको यही कहा था कि कमर्शियल यूज है तो परमिशन नहीं है और सोशल है तो आपको मिला तब उन्होंने कहा कि मंत्री पंचायत राज सी पी जोशी उन्होंने भेजा है हमें और उन्होंने 5 लाख रुपए कांग्रेस गवर्नमेंट ने दिया था उनको और ये फिल्म यहाँ आके उन्होंने बनवाई थी काफ़ी अच्छा रिजल्ट उसका भी नहीं कैसा है कि गांव में जब ये काम हुआ है तो अगर अच्छा काम हुआ तो सब लोग यहाँ क्या रहेंगे तो लोकल पीपल क्या करेंगे यही हुआ ट्राइबल जो नक्सलाइट क्यों शुरू हो गया इसका कारण ये है ना लोकल पीपल और आउटसाइड पीपल सही है ना तो यही प्रॉब्लम है तो उन लोगों ने अपना गांव अच्छा ऐसा बनाना चाहिए ना अगर वो भी ढंग से काम करे तो हम उनको मदद करेंगे लेकिन वो यहाँ क्या रहे अब जमीन क्यों बेचते आदमी घर में कोई बीमारी आ गई एजुकेशन है या शादी आ गई लड़का लड़की की तो जमीन बेचता है बेचने वाला गरीब है लेने वाला अमीर है फिर अमीर अमीर बनता जाएगा गरीब गरीब और जब ज़्यादा गरीबों की संख्या बनेगी बढ़ती जाएगी वो क्या करेंगे चोरी करना शुरू कर देंगे ये शुरू हो जाता है सिलसिला तो सब एक समान अगर अभी ये गांव में पूरे कहा चोरी नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं पुलिस नो नीड ऑफ पुलिस डिपार्टमेंट तो एक चीज आपको आपको एक व्यक्तिगत प्रश्न पूछना था कि आपके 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 तो बच्चे होंगे तो आपके बच्चों की खुद की महत्वाकांक्षा क्या है कुछ नहीं अभी लड़की हो 3rd ईयर एनवायरमेंट साइंस में अच्छा लड़का 12th साइंस अभी पास आउट हो गया है वो एग्रीकल्चर करना चाहिए काम से रिलेटेड है उनका एजुकेशन है। I have a question that it's a little different direction again. I want to know what happens to garbage in this. Where does it go? कचरा कहाँ जाता है? हाँ, वैसे प्लास्टिक तो यूज़ नहीं करते गांव में। आप घूम के देखें कोई प्लास्टिक नहीं देखने को मिलेगा। थोड़ा कुछ आ गया तो, और जो वेस्ट है जैसा कि पेड़ के पत्ते बिकते हैं, ये तो उसका शेड बैंक है हमारे स्कूल में एक नर्सरी फिर वो कंपोस्टिंग के लिए चला जाता है और अच्छा खाद बन गया है तो फर्टिलाइजर बन जाता है इसे जो कचरा है जो इस तरह से ज़्यादा एक तो प्लास्टिक तो ना के भरा कोई शादी भी दे तो कुछ आ गया थोड़ा तो नहीं तो बाकी कुछ नहीं लेकिन जो चीज़ें खरीदते हैं बाहर से उसमें तो प्लास्टिक आता है पैकेजिंग का होगा नहीं पैकेजिंग का तो वो जब खरीदते हैं ना वहाँ पर अपने खुद की थैली भी लेके जाते उसमें लेके आते हैं ज़्यादा प्लास्टिक लोगों को एक आदत हो गया अभी कोई प्लास्टिक बाहर से नहीं आता तो पैकिंग का थोड़ा बहुत आ गया तो बैग्स बैग्स है तो नर्सरी के लिए यूज करते हैं So earlier you were saying that if someone wants to come and live here, they need to live here in a year. And what if someone from this village marries someone from an outside village? लग्न जरा कोणी बाहेर येतात ना नाही लग्नाला बाहेरची माणसं येतात लग्न झालं की जातात बाकी काय तसं प्रॉब्लेम नसतो नाही असं कोई आगे लोक शादी केले तो ह्या मॅरेज टाइम ह्या 1-2-4 दिन राहते वापस चले जाते अभी कसं एक लोक इंटरेस्ट देखणे आते चलो ये मॉडर्न विलेज कैसा है अब यहाँ आने के बाद वो जैसा कि तंबाकू खाते ऐसा वो कुछ नहीं करते स्मोकिंग अपने आप वो बंद हो जाते जैसा कि अभी देखो पहला अभी घर घर में टॉयलेट यूज करते जब लड़की की शादी तय होने जाती है तब लड़की वो कहती है कि उसके फैमिली में टॉयलेट है या नहीं तो जब लड़की को देखने आता है पहले वो टॉयलेट बनाता है बाद में यहाँ Related to this,
decision making process is Gram Sabha, because I have little knowledge on it. So what about how women, how ladies are involved? Do they come to the council, to the Gram Sabha? Per month we're taking Gram Sabha, Youth Gram Sabha, Women Gram Sabha. And women discussing their disputes in their level, first or their level. And then they came to Gram Sabha and discuss with all women of village. And then they taking decision. But Gram Sabha ashi hoti na, sarvanchi ek hoti, mahilanchi asal tar mahilanchi charcha hoti. Women specific issues, then they have a separate meeting just for women in the village. But if it is common issue, then it is brought up to everyone where the men and women and the youth. Abhi kisa last month, mahila ne discussion hua ki hamari ladki hai, wo jo sports mein jane ground hona chahiye, sportsman banna chahiye, physically wo fit honi chahiye. Isliye hamare gaon mein women gym ki zarurat hai. महिलाओं के लिए जीप, तो अभी हम वो प्रयास कर रहे हैं. फिर वो डिस्कशन ग्राम सभा में आ गए. फिर अभी हम निर्णय कर रहे हैं कि जो लड़कियां जितनी भी पढ़ती हैं उनको ट्रैक सूट, टी शर्ट, शॉर्ट पैंट, खो खो, कबड्डी, जो इंडिविजुअल गेम्स है कुछ, टेबल टेनिस, बैडमिंटन, ऐसा भी उधर एक कोर्ट बनाया है, टेबल टेनिस बैडमिंटन शुरू करना जा रहा है. तो ये होता है तो ये आ गए. प्रत्येक फॅमिलीला एक वोट असतं की प्रत्येक माणसाला ग्राम सभेला सर्व 100% एव्हरीवन हॅज टू सो इट डजंट असं नाही होतं की फॅमिली में पुरुष ने बोल दिया तो वहीं पे बस जिसको बोलना है वो बोलता है. फॅमिली में पाच लोग बोले तो भी चलता है. व्हाट एज डू चिल्ड्रन बिकम अ पार्ट व्हाट एज डू दे स्टार्ट टू मुलं किती वयानंतर पार्टिसिपेट करू शकतात ग्राम सभेत? काय नाही सर 18 इयर्स वोटिंग पावर आता है तो मेंबर बन जाता है. पर ऐसा नहीं 10-12 साल के भी डिस्कशन कोई दिक्कत नहीं. So in the school here, the education that the children are being given, does that cater for them to be able to take part in those meetings? So does education support the collaborative decision making and take your opinion? How does education in this village cater? नाही शिक्षणाचं कसं आहे त्या अंगणवाडी तिथे त्या मुलांना काय पाहिजे ते आम्ही चर्चा करतो. गव्हर्नमेंटचं आहे ते आहेच, बाहेरून आणते. आता आम्ही जास्त करून इथं स्वच्छते, जसं प्रत्येक वर्गात क्लासला एक रस्ता दिलेला असतो स्वच्छतेसाठी, न चुकता ती मुलं येतात का पाला पाचोळा हे करतात. पुन्हा मागच्यासाठी टॉयलेट आहे, अंगणवाडीपासून आम्ही टॉयलेटची सुरुवात केली. मग त्यांना दर मग पहिली ते दहावीपर्यंत प्रत्येक क्लासला एक दिवस असतो त्यांनी ते टॉयलेट क्लीन ठेवायची. इथेच त्यांना सवय लागते आणि मग ते घरी पण त्याच पद्धतीनं राहतो. मराठ्यावर थुकणार नाही किंवा कचरा करणार नाही. त्याचबरोबर सीड बँक, सीड कलेक्शन, नर्सरी, मग जून जुलैमध्ये प्रत्येकाला आवडीचं रोप घेऊन जायचं, त्याला रानमेवा घेऊन लावलं आणि त्यातून आता प्रत्येक घराजवळ जे मी माझ्या बालपणी पाहिलं ते आता प्रत्येक घराजवळ पाच प्रकारची फळाची झाडं खाल्ले. आंबा आहे, जांभूळ आहे, चिक्कू आहे, जंगलात करवंद आलं, त्याचबरोबर सीताफळ आहे, हे सगळ्या प्रकारची फळाची झाडं आली, शेवग्याचे शेंगा आहे. मग हे होतं तर मग त्या मुलांना ती आवड निर्माण होते. शिक्षण आम्ही पुस्तक निवड अकॅडमिक देण्याऐवजी त्यांना बाकी सुद्धा देतो. ते आपण शाळेत त्या टीचरसोबत बोलून आम्ही चेंज करून. आता हा एक मुलगा आहे, आता टीचर नाही पण तो स्वतः दररोज शिकवतो बाहेर. तर बाहेर गव्हर्नमेंटचे टीचर कमी आहे कारण मुलांच्या संख्येवर टीचर दिला जातं कमी आहे, मग तो तिथे शिकवतो. आणि आम्ही महिन्याला त्यांची चर्चा होती शिक्षक पालक संघाची, शाळेत काय पाहिजे काय नाही, खर्चाचं असेल तर गाव हे करून देत. आपण करायचं जे आपल्या गरजेचं आहे. आता आम्ही हरिपाठ कंपल्सरी करतो. मुलं डीजे समोर ना, हा मुलं डीजे समोर ना असतात का, त्यांना गावाला बाकी काहीच राहिलं म्हणून त्यांना इथे सवय लागली हरिपाठ. मग एक मारा त्याला 3000 रुपये आम्ही ग्रामपंचायतीतून देतो. पीटी वादक, पखवा, तबला, एक संगीताचं शिक्षण आहे गरजेचं आहे. भाई असं बाहेरून देतो आणि ते शिक्षक तेवढं करतात. आपल्या शिक्षकों के बारे में बताया, शिक्षक जैसे
शिक्षक हुए स्वास्थ्य कर्मचारी हुए आंगनबाड़ी के कर्मचारी हुए अगर सोचिए जो सरकारी कर्मचारी हैं ये वाले अगर वो लोग अपना काम ठीक से नहीं करते तो फिर क्या होता है नहीं ऐसा कभी होता नहीं लेकिन जिसको यहाँ ट्रांसफर है जैसा भी हेल्थ सेंटर को एक आदमी आ गया उसके पहले 30 लोगों ने कहा कि ये गांव पोस्टिंग मुझे नहीं चाहिए और वो ऐसा निकला उसने कहा नहीं मुझे इसी गांव में जाना है ऐसे जो इंटरेस्टेड लोग हैं वो यहाँ आते और जिनको इंटरेस्ट नहीं वो यहाँ आते नहीं और जो करते तो कोई बाकी नहीं उनका जो टाइम बाउंड प्रोग्राम है बस उसमें ही काम करना है बट ऐसा होता है कि किसी ने पोस्टिंग ले लिया और आए नहीं ऐसा तो नहीं होता कभी पोस्टिंग लिया तो आना ही पड़ता है ना नहीं मतलब आते हैं जैसे अभी काफी सारे गांव है एक बार तो कई बार ऐसा भी हो जाता है जैसा कि अभी एक टीचर की लास्ट ईयर अपॉइंट हो गई ऑनलाइन बदल्यांचं होता तर त्यावेळेस 78 शिक्षक नको म्हणले आणि शेवटी एक लेडी टीचर अशी कुठेच जागा नाही राहील मी यावं सांभाळावं लागतं त्यांना काही इलाज नसतो करून घ्यायचं त्यांच्याकडून पॉझिटिव्ह ॲटिट्यूड करायचं त्यांचं करून घ्यायचं अजून ते यायला पाहिजे नाहीतर असं नको व्हायला की नगरला राहणार आठवड्यातून एक दिवस इकडे हजेरी मागून जाणार नाही मग आता आमचा 8-9 हायस्कूल आहे या टीचर अपॉइंट करतानाच पहिलं आम्ही तुमच्याकडून डोनेशन घेणार नाही कृपा आता हायस्कूलचे याच्यावर 20-25 लाख रुपये टीचरला देतात आम्ही 1 रुपया कोणाचा घेतला पण याच गावात राहावं लागेल 11-5 मित्र सोशल काय असेल करावं लागेल शिक्षक संघटनेचं सभासद होता येणार नाही झालं असं त्यामुळे मग त्यांना जॉब मिळाला ते करतात आपोआप इथं असंही होतं की आता ग्रामीण महाराष्ट्रात शिक्षणाची अवस्था पाहिजे की गव्हर्नमेंट एकदा परमनंट झालं की कोणालाच काम करायचं नाही बरोबर आहे मग त्यामुळे अशी लोक इथं नाही टिकू शकत इथं जे येतील ज्याला माहिती आहे हिवरे बाजार इथं कामच करावं लागतं त्यामुळे तीच माणसं इथे येतात नाहीतर येत नाही और यहाँ पे ऐसा तो चलन नहीं है कि टीचर प्राइवेट ट्यूशन वगैरह लेते हैं इसका चलन बिल्कुल नहीं तो अपन ओके धन्यवाद सर